हम अपने वीडियो में किस तरीके से साउंड इफ़ेक्ट को ऐड करें। देखिए, साउंड इफ़ेक्ट ऐड करना बहुत ही आसान है, बिल्कुल आसान तरीके से मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। कोई भी आपका किसी भी कैटेगरी का हो, आप उसको क्या कि ईज़िली आप अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे टेक्स्ट आ रहा है तो अलग तरीके का, यहाँ पे इमेज आ रहा है तो अलग तरीके का। अगर मैं यहाँ पे कोई और अगर वीडियो यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ, पीआईपी यहाँ पे वीडियो में ऐड कर रहा हूँ, ठीक है? तो उस तरीके का अलग साउंड आएगा। तो हर तरीके का फ़नी यहाँ पे या क्या है कि साउंड इफ़ेक्ट भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट रहती है कॉपीराइट फ्री हम कहाँ से डाउनलोड करें। आज यही डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट को ऐड करें और अपने यूट्यूब वीडियो में यूज करें। पूरा ए टू जेड शुरू से हम आपको यहाँ पे प्रोसेस बताएंगे किस तरीके से आपको शॉर्ट वीडियो मतलब किसी भी शॉर्ट वीडियो हो चाहे लॉन्ग वीडियो हो, किसी में भी हम अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट को कैसे ऐड करें और कहाँ से कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करें। तो हम आ जाते हैं अपने मोबाइल को होम स्क्रीन पर और वहीं पर आपको बताते हैं कि कैसे आप साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड और अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे अपने लैपटॉप में आ गया हूँ। यहाँ पे आपको वाईटी स्टूडियो डैशबोर्ड यहाँ पे करके इस तरीके से सर्च कर देना है। उसके बाद देखिए, जैसे यहाँ पे आ जाता है तो उसके बाद आप यहाँ पे अपना अकाउंट चेंज कर सकते हैं, नहीं तो मैं यही अकाउंट यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है? तो जैसे ये अकाउंट नहीं चेंज करें तो कोई बात नहीं, मैं इसी अकाउंट में आपको क्या है कि यहाँ से डाउनलोड करके आपको मैं बताऊँगा किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है और किस तरीके से सर्च करना है। ये करने के बाद आपको थोड़ा इसको डाउन करना है राइट साइड में लेफ्ट साइड में, ठीक है? यहाँ पे ऑडियो लाइब्रेरी, यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको बहुत सारे यहाँ पे कॉपीराइट फ्री यहाँ पे देखने मिल जाएँगे। उसके बाद साउंड इफ़ेक्ट का एक ऑप्शन रहेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे आपको बहुत सारे यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, फ़िल्टर भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर दिया फ़नी, फ़नी नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, मैं और कोई यहाँ पे सर्च करता हूँ। जैसे एग्जांपल में हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं पॉप। पॉप जैसे सर्च करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। ईज़िली आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं या इसको कट भी करके और कोई भी यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे फ़िल्टर भी कर सकते हैं, जिस तरीके का कोई भी कैटेगरी का चाहिए आप यहाँ पे क्लिक करके जस्ट सिंपली उसको एक ही क्लिक में आप यहाँ पे कर सकते हैं और इसको ईज़िली फ्री में यूज़ कर सकते हैं। कभी भी कॉपीराइट नहीं आएगा क्योंकि ये यूट्यूब की तरफ से है, ठीक है? कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक कोई नहीं आएगा। तो यहाँ पर क्या है कि आपको डाउनलोड कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पे इतने सारे आ गए हैं, ठीक है? जैसे वहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे राइट साइड में आपको डाउनलोड का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। आपको उस पर जैसे क्लिक करेंगे तुरंत आपका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है? मैं यहाँ लैपटॉप में कर रहा हूँ, आप मोबाइल में भी इसी तरीके से कर सकते हैं। उसके बाद अगर यहाँ पे और भी कुछ सर्च करना चाहें तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, जैसे कि हम सर्च करते हैं पेन क्लिकिंग। जैसे हम यहाँ पे पेन क्लिकिंग सर्च करेंगे तुरंत क्या है कि आप देख सकते हैं कि ये मैं टेक्स्ट पैड यूज़ करता हूँ। तुरंत क्या है कि आप इसको यहाँ से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? ये सब इतना करने के बाद अब हम आपको बताते हैं मोबाइल पर। देखिए, मैंने तो आपको वहाँ पे प्रोसेस बता दिया है कि किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको अपने वीडियो में कैसे लगाना है, वो हम आपको यहाँ पे इंसर्ट एप्लीकेशन की हेल्प से बताएँगे, ठीक है? मैं जस्ट सिंपली इसी को यूज़ करता हूँ, तो मैं यहीं पर आपको बताऊँगा। जैसे एग्ज़ाम्पल मान लेते हैं कि ये जो मेरी वीडियो है, इसमें ही हमें क्या है कि यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट को ऐड करनी है और कैसे करनी है, वो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। जैसे जस्ट सिंपली हमें यहाँ पे कोई भी इमेज यहाँ पे ऐड करना है, तो जस्ट सिंपली हम स्टिकर क्लिक करके यहाँ पे स्टिकर प्लस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे गैलरी में जाएँगे। एग्जाम्पल मान लेते हैं कि हमें इसी इस टेक्स्ट को हमें यहाँ पे ऐड करना है। तो यहाँ पे अगर हम करेंगे तो यहाँ पे जो कि साउंड अलग तरीके से, ठीक है? जस्ट सिंपली हम क्या करेंगे कि इसका जो साउंड है, इस वीडियो का जो साउंड है, इसको हम बंद कर देंगे, ठीक है? वीडियो को प्ले करें, कुछ भी आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा है। हम यहाँ पे वॉइस को भी इंक्रीज़ कर लेते हैं, ठीक है? कुछ आएगा, कुछ भी नहीं आ रहा है। तो देखिए, आपको करना क्या है कि इसको जस्ट सिंपली यहाँ पे स्टिकर के सेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको इसको डिलीट कर देना है, ठीक है? ध्यान से सुनिए। अगर हम मान लेते हैं कि यहीं पे हमें स्टिकर लगाना है, यहाँ पे इमेज को लगाना है, तो इस पर क्लिक करके आपको इस तरीके से इसको एडजस्ट कर लेना है और यहाँ से इसको हटाना नहीं है। ऐसे ही टिक करके आपको यहाँ पे ऑडियो सेक्शन पे आना है, फिर म्यूजिक पे, फिर माय म्यूजिक, यहाँ पे जैसे मैं पॉप यहाँ पे यूज़ करता हूँ, ठीक है? इस तरीके से आपको जो यहाँ पे हाइलाइटेड दिख रहा है, जो स्पाइक टाइप का दिख रहा है, आपको इस तरीके से देखिए, ध्यान से सुनिएगा। इस तरीके से यहाँ पे आएगा, ठीक है? तो अगर आप यहाँ पे इसको इधर-उधर कर देंगे ना तो नहीं आएगा, ठीक है? आप इस तरीके से कर लीजिए। उसके बाद अगर हम माने यहाँ पे हमें टेक्स्ट को ऐड करना है, टेक्स्ट कैसे करना है? यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करें, यहाँ पे हमें कुछ भी यहाँ पे लिखना है जैसे कि साउंड इफ़ेक्ट, ठीक है? यहाँ पे अगर हम लिखें साउंड इफ़ेक्ट, इस तरीके से करने के बाद हमें इसको टिक कर देना है, ठीक है? यहाँ पे करने के बाद जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पर अगर हम कोई ट्रांज़िशन देना चाहें तो हम यहाँ पे इस तरीके से कोई भी ट्रांज़िशन दे सकते हैं। उसके बाद हमें टिक कर देना है ऑडियो सेक्शन पे, फिर म्यूजिक, फिर माय म्यूजिक, फिर यहाँ पे पेन क्लिकिंग मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ। इसका भी साउंड आप यहाँ पे इंक्रीज़ कर सकते हैं इस तरीके से और फिर ध्यान से सुनिएगा। इस तरीके से क्या है कि आप अपने यूट्यूब वीडियो में कोई भी साउंड इफ़ेक्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ठीक है? और डाउनलोड कैसे करना है वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, कॉपीराइट फ्री
साउंड इफ़ेक्ट कैसे हम डाउनलोड करें 2025 में और अपने यूट्यूब वीडियो में 2025 में किस तरीके से साउंड इफ़ेक्ट को ऐड करें अपने यूट्यूब वीडियो में। कोई भी डाउट है तो कमेंट करिएगा, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल में पड़े हैं और क्वालिटी कंटेंट वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। सो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।